friends, my name is Dr. Sanjeev Kumar, MD Medicines. I just now the work in the Sadar Hospitals, Muzaffarpur. Now we have discussed here the गर्भावस्था के दौरान खांसी की जो भी समस्याएं या परेशानी है उसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे और हम लोग जानेंगे कि उसमें क्या सबसे जरूरी चीज है और किस चीज से इसकी क्या उपलब्धि है, कि किस तरह से हम इसका निजात करें, इलाज करें, ट्रीटमेंट है, क्या इसका ड्रॉबैक है, क्या इसके साइड इफेक्ट। देन वी हैव डिस्कस फ्रेंड्स गर्भावस्था के दौरान खांसी के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल द गर्भावस्था के दौरान खांसी की इसके सुरक्षित उपाय और कब इससे मदद लें, इसके बारे में हम थोड़ा इसका इंट्रो जान लेते हैं। सबसे पहले खांसी आम है, लेकिन जब आप गर्भवती होती हैं या कोई भी गर्भवती महिला होती है तो वो अपने आप को खांसी के दौरान बहुत ही असहज महसूस करती है, चिंता बढ़ा सकती है उनकी, क्योंकि उनकी खांसी के कारण उनको बहुत सारे डिस्कम्फर्ट जोन में चली जाती हैं। उसके कारण उनको सुरक्षित तरीके से प्रतिबंधित रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि उनको बच्चे पर जो आने वाले बच्चे हैं वो उनको उनकी सेहत बनी रहे। इसके लिए कुछ जरूरी मार्गदर्शन किया गया है, जैसे कि गर्भावस्था के दौरान खांसी के सामान्य और असामान्य कारण के बारे में जानना हो, सुरक्षित घरेलू उपाय, चिकित्सीय उपाय की इसमें बारे में जाने और कब डॉक्टर से संपर्क करें और उचित उसके रोकथाम के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव नो अबाउट दैट कि सामान्य कारण, इसकी क्या सामान्य कारण। सर्दी और फ्लू गर्भावस्था के दौरान प्रतिरक्षा प्रणाली के थोड़ी कमजोर बना देती है, जैसे कि कोई भी वायरस इन्फेक्शन के कारण सर्दी फ्लू हो जाता है, जिसके कारण प्रेग्नेंट लेडीज को बहुत सारी समस्या होती है, जिसके कारण उनको कफ डिसऑर्डर होता है। दूसरा इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है एलर्जी। एलर्जी के कारण एलर्जी राइनाइटिस जो होती है, एलर्जी एक जो नाक में जो सूजन हो जाती है, हार्मोनल बदलावों के कारण शरीर में एलर्जी के प्रति संवेदनशीलता बढ़ती है, जिसके कारण छींक और खांसी आती है, जिसके कारण भी प्रेग्नेंट महिलाओं को इससे डिस्कम्फर्ट होता है, जो बच्चों को नुकसान पहुंचा सकती है। कुछ सबसे जरूरी कारण तो ये दो होते हैं, कुछ ऐसे कारण हैं जो आम नहीं होते हैं, जो लेस इंपॉर्टेंट है, जैसे साइनसाइट, साइनस का संक्रमण, फेरेंजाइटिस, गले की सूजन, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा और निमोनिया। कुछ और भी कारण हैं जो गैस्ट्रो से रिलेटेड है, जैसे गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जिसमें क्या होता है कि एसिड सिक्रेशन जो पेट में होते हैं, हमारे अम्लीय भोजन पेट में जब गले तक वापस आते हैं, जिसके कारण खांसी होती है, जो प्रेग्नेंट लेडीज को इससे बहुत सारी परेशानियां होती है और कफ डिसऑर्डर होती है। और इसमें एक चीज माय फ्रेंड्स जानना बहुत सबसे ज्यादा जरूरी है, क्या खांसी में बच्चों को नुकसान पहुंचाती है। जब प्रेग्नेंट लेडीज को खांसी के दौरान बच्चे को क्या उससे नुकसान होती है कि नहीं होती, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके लिए जानना बहुत जरूरी है कि क्या ऐसा होता है या नहीं। तो इसका आंसर नहीं, क्योंकि खांसी में जब आपके बच्चों को कोई नुकसान नहीं होता तो बच्चा गर्भाशय या एम्ब्रियोटिक का द्रव उसे सुरक्षित रखता है, लेकिन एम्ब्रियोटिक फ्लूइड जो होता है वो उसको डिसऑर्डर से, किसी तरह का कॉलिजन से वो बचाता है। तो खांसी के दौरान बच्चे को अगर प्रेग्नेंट लेडीज है तो उसको कोई नुकसान नहीं होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, जानना बहुत जरूरी है। और भी अगले पॉइंट पर अगर हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे तो जानना चाहिए, क्या खांसी में प्लेसेंटा से कोई समस्या आती है। तो ये भी बहुत ही क्रिटिकल क्वेश्चन है, बहुत लोग इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, तो इसमें भी जानना बहुत जरूरी है। गर्भवती महिलाएं अक्सर इस बात को लेकर चिंतित होती है, लेकिन खांसी में प्लेसेंटा अलग नहीं होता है। हाँ, अगर खांसी किसी गंभीर बीमारी जैसे निमोनिया, अस्थमा के कारण है, तो इसका इलाज न हो तब माँ और बच्चे दोनों को प्रभावित करती है। अदरवाइज इससे इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है। तो अगर कोई गंभीर बीमारी है जैसे कि निमोनिया, अस्थमा, तो हाँ, इससे थोड़ा इफेक्ट होता है। और एक चीज और भी जानना बहुत जरूरी है कि कब खांसी के दौरान गर्भवती महिलाएं कब डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपकी खांसी के ये कुछ लक्षण है, जैसे खांसी में कई दिनों में बनी हो, कोई सुधार न हो, बुखार आ रहा हो, बुखार 102 फारेनहाइट या 39 डिग्री C या उससे अधिक हो, खांसी के साथ पीला, हरा या गाढ़ा बलगम आना, सीने में दर्द होना, सांस लेने में दिक्कत या घबराहट, भूख या नींद पर असर पड़ा, ये सब अगर कारण आते हैं तो तुरंत किसी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि ये संकेत कुछ गंभीर बीमारी की भी दे सकते हैं। इसके लक्षण किसी गंभीर बीमारी में संकेत दे सकते, जैसे खांसी का दिन निदान कैसे हो। तो खांसी का निदान के लिए किसी डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टर आमतौर पर इन बातों से शुरुआत करते हैं, जैसे लक्षण और चिकित्सीय अभ्यास, किसी भी सिम्टम्स को जानना बहुत जरूरी है। और हिस्ट्री, डॉक्टर हिस्ट्री जब लेते हैं तो उसके सब चीज के बारे में उसकी जानकारी लेना बहुत जरूरी है। जैसे शारीरिक परीक्षण, फिजिकल एग्जामिनेशन बहुत सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंस है,
जैसे कि चेस्ट इन्फेक्शन हो, फेफड़े की जांच कर ले हम लोग, गले की जांच करना हो, नाक की जांच, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। इसकी जानने हमें बहुत जरूरत पड़ने पर हम थ्रोट स्वैब भी ले सकते हैं, खून की जांच, ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, स्पूटम टेस्ट, बलगम की भी जांच कर सकते हैं। यदि कोई समस्या स्पष्ट न हो तो फिर कंसल्टेंट्स के पास इनको रेफर किया जा सकता है। इसमें कुछ दवाइयों का जिक्र किया गया है कि जो अगर गर्भवती महिला हो तो खांसी के दौरान कौन सी दवा ज्यादा इसमें सेफ हो। जैसे एक एग्जाम्पल डेक्स्ट्रोमिथर्पन आमतौर पर बहुत ही अच्छी सेफ मानी जाती है गर्भवती महिलाओं के लिए। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ना ही प्रेग्नेंट लेडीज को और ना ही उसके बच्चे को। वो फेंसिन बलगम जब पतला करता है तो इसे दूसरे तिमाही के बाद इसका यूज, सीडोफेनेडिन है, नाक की जकड़न हो तो इसमें इसका यूज करते हैं केवल दूसरे तिमाही के बाद, या हाई बीपी में नहीं, हाई बीपी में इसका प्रिकॉशंस है। ये बात जरा सा ध्यान देने वाली। डाइफिनाइल हाइड्रामीन, क्लोरोफर्नामिन मिलती, ये एलर्जी की दवा है। आमतौर पर अगर ऐसा महसूस हो कि प्रेग्नेंट लेडीज है, उसको एलर्जी है, तो आमतौर पर हम लोग डाइफिनाइल हाइड्रामीन, क्लोरोफर्नामिन मिलेटेड की यूज कर सकते हैं। कुछ ज्यादा कंजेशंस इन नेजल पोर्शंस, देन वी हैव द यूज इनहेल नेजल स्प्रे। नेजल, लेकिन ये ज्यादा मात्रा में नहीं, सीमित मात्रा में इसकी यूज करना है। अगर जरूरत पड़े तो कफ ड्रॉप्स, मेंथोल भी सुरक्षित इसमें माना जाता है। सबसे जरूरी बात और है कि प्रेग्नेंट लेडीज शराब या ज्यादा शक्कर वाली दवा न ले, और जब भी ले तो किसी डॉक्टर से परामर्श के बाद ही दवा लें। जैसे खांसी हो तो उस समय आप थोड़ा सा इसमें क्या कर सकते हैं, पानी और तरल पदार्थ को भी गुनगुना पानी सेवन करें। प्रेगनेंसी के दौरान विटामिन सी, डी, जिंक, इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। गर्म सूप पिए, हल्दी वाला दूध हो सकता या चाय भी पी सकते, नमक वाले गुनगुने पानी या गलाले कर सकते, ह्यूमिडिफायर का प्रयोग कर सकते हैं। और नींद सबसे जरूरी चीज है इसमें, पूरी नींद और आराम लेना जरूरी है। पूरी नींद आराम लेने से क्या होता है, नर्वस डिसऑर्डर नहीं होता, जिससे नर्वस डिसऑर्डर नहीं होने के कारण कफ सप्रेस्ड होता है और खांसी में भी आराम होती है। इसलिए पूरी नींद और आराम लेना बहुत ही आवश्यक है। कुछ रोकथाम के बारे में इसमें जिक्र करेंगे हम लोग, जैसे इसमें कुछ सावधानियां हैं। जैसे हम लोग पोषक आहार लेना बहुत जरूरी है, कंप्लीट न्यूट्रिशन से बेस्ट ट्रीटमेंट, अच्छी नींद होनी चाहिए, और थोड़ा फिजिकल एक्सरसाइज, हल्का व्यायाम। तो ये भी कफ इन द प्रेगनेंसी केसेस में ये थोड़ा, ये इससे भी हम लोग को फायदा होता है। हाथों की स्वच्छता बनाए रखें, जैसे हाँ हैंड वॉश करें, 20 सेकंड तक साबुन से धोएं, ठीक है। आंख और मुंह बीमार लोगों से दूरी बनाएं, जिससे किसी तरह का कॉन्टामिनेशन ना हो, इन्फेक्शन ना हो प्रेगनेंट लेडी। अपनी तौलिया, कटलरी या पानी का गिलास साझा न करें, ये सिर्फ स्पेसिफिक आइसोलेट रखें किसी दूसरे व्यक्ति से। और सतह से साफ करें, जो भी आपका फर्श हो, जो भी फ्लोर हो, उसको सफाई हो, जिससे इन्फेक्शन ना हो, वायरल इन्फेक्शन ना हो, फ्लू से हम लोग बच सकें। उसके बाद हम लोग फ्लू के बचाव के बारे में थोड़ा जिक्र करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान फ्लू से कैसे हम लोग बचाव कर सकते हैं। इसमें फ्लू वैक्सीन है, जरूर टीका लगवाएं। इससे क्या हो, यह गर्भवती महिलाओं और शिशु दोनों के लिए सुरक्षित और प्रभावी है। यह टीका गर्भावस्था में किसी भी समय लगाया जा सकता है, विद इन द 9 months इन द डेज, तो इसको लगाया जा सकता है। वैक्सीन से बनने वाली एंटीबॉडी बच्चे को सुरक्षा देती है जन्म से पहले और स्तनपान के दौरान। तो कहने का मतलब ये भी है कि फ्लू के दौरान अगर फ्लू वैक्सीनेशन हम लोग करवा लेते हैं तो हमें फ्लू से बचाव मिलेगी, जिसके कारण और बच्चे का भी बचाव होगा। कुछ मुख्य कारणों के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि इसके मुख्य कारण क्या। गर्भावस्था में खांसी सामान्य है और खुद में खतरनाक नहीं है, इस पर इसका कारण जानना जरूरी है, क्योंकि कभी कभी देखा गया है कि नॉर्मल भी खांसी होती है तो बहुत सारे प्रेग्नेंट थोड़ा सा सेंसिटिव हो जाती है, जिसके लिए सेंसिटिव नहीं हो रहा है, क्योंकि ये कभी कभी आम होती है। हाँ, लक्षण अगर गंभीर हो तो लंबे समय तक बने रहे तो डॉक्टर से मिलना बहुत जरूरी है और उनसे संपर्क करना। घरेलू उपाय और कुछ दवाएं सुरक्षित है, लेकिन डॉक्टर की सलाह से लेना जरूर चाहिए।